أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما برادران اسلام اسلامی ماں اور بہنوں ساری تعریفیں کبریائی بزرگی بڑائی عز و شرف جاہ و جلال صرف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا. اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی محنتوں اور کوششوں سے آج دین اسلام ہم تک پہنچا ہے. حضرات و خواتین، یقیناً ہم میں سے ہر کوئی اس بات کو اچھی طرح جانتا ہے کہ ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں وہ مہینہ رمضان المبارک کی کیا فضیلت ہے، اس کی کیا اہمیت ہے، اس کے کیا حقوق ہیں، اس کے کیا تقاضے ہیں. اور الحمدللہ ہم یہ جو اس کے تقاضے ہیں رمضان کے، ان تقاضوں کو پورا کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو، تم پر روزے اسی طرح سے فرض کیے گئے ہیں جس طرح سے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، تاکہ آپ تقویٰ حاصل کرو، تاکہ آپ اپنے اندر اللہ کا ڈر پیدا کرو. یہ بات اللہ رب العالمین نے روزوں کی فرضیت کے سلسلے میں اس ماہ میں بیان فرمائی ہے. اور اس مہینے کی فضیلت اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. اور اللہ رب العالمین نے اس آیت کے بعد بہت ساری باتیں بتائی ہیں اس ماہ کی فضیلت کے سلسلے میں، اور اس مہینے کے جو احکام ہیں بعض احکام کا بھی اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا، اور کچھ مسائل کا بھی تذکرہ بیان فرمایا کہ کیسے اس مہینے کو ہم گزاریں، کہ کیسے اس مہینے کے جو آداب ہیں ان آداب کا ہم خیال رکھیں، کیسے اس کے تقاضوں کو پورا کریں. اللہ رب العالمین نے بعض احکام کا تذکرہ فرمایا، اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں بہت ساری باتیں ملتی ہیں کہ کیسے ہم رمضان کو گزاریں. سب سے پہلی بات تو میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہوں گا،
कि इस महीने की क्या अहमियत है हर मुसलमान के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए मेरे पास और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझसे कहा कि जो आदमी जिस आदमी की ज़िंदगी में रमज़ान का महीना आए और वो आदमी उस महीने में इबादत करके अपनी मग़फ़िरत ना करवा ले, ऐसे आदमी के लिए अल्लाह की रहमत दूर हो जाए। अब अदहुल्लाहु कहा गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस आदमी को अपनी रहमत से दूर करे, और कहा गया मुझसे कि आमीन कहो, तो मैंने आमीन कहा। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि मुझसे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि जिस आदमी को ज़िंदगी में उसे वालिदैन मिल जाएं, उनकी खिदमत करके उनके साथ अच्छा सलूक करके वो अपनी मग़फ़िरत ना करवाए, तो ऐसा आदमी भी अल्लाह की रहमत से दूर हो। चुनाचे आप आमीन कहें, तो मैंने आमीन कहा। और तीसरा वो आदमी जिसके सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्किरा हो, मन ज़ुकिरत इंदहु फलम युसल्ली अलैया, मन ज़ुकिरत इंदहु फलम युसल्ली अलैया, यानी जिसके सामने मेरा तस्किरा किया जाए और वो मुझ पर दरूद ना भेजे, ऐसे आदमी को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमत से दूर करे। चुनाचे आप आमीन कहिए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। तो मेरे भाइयों, तो इसमें से जो पहली बात है वो इस माह से मुतालिक बात है, वो ये कि जिस मुसलमान की ज़िंदगी में रमज़ान का महीना आए और वो उसके तकाज़ों को पूरा ना करे, जो इबादतें यहाँ पर इस महीने में मतलूब हैं वो इन इबादतों को किए बगैर अपने महीने को, ये जो महीना है इसको अगर ज़ाय कर लेता है, अल्लाह की मग़फ़िरत और बख्शिश उसको नहीं मिलती है, तो यकीनन वो बहुत बड़ा बदनसीब आदमी है। रमज़ान का महीना मिलना ये कोई मामूली बात नहीं है। मुसलमान की ज़िंदगी में रमज़ान का महीना आना खुद ये उसकी बहुत बड़ी खुशकिस्मती की बात है। हर किसी की ज़िंदगी में रमज़ान का महीना बार बार नहीं आता, आता है लेकिन उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद फिर जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान का एक महीना एक्स्ट्रा अगर आ गया, तो उससे पहले जो आदमी मौत जिसकी हो गई वो इससे ज़्यादा खुशकिस्मत है जिसकी ज़िंदगी में एक एक्स्ट्रा रमज़ान आता है। रमज़ान के महीने की बड़ी फजीलत है मेरे भाइयों, इसलिए हम इसको एक मौका समझें, इसको एक गनीमत समझें, और जितनी इबादतें इस महीने के अंदर मतलूब हैं उन इबादतों को पूरा करने की हम कोशिश करें। इस महीने के सिलसिले में बाज़ रिवायात आती हैं, मैं आपको उन रिवायात का तذکرہ करूं। सबसे पहले जैसा कि मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम की वो हदीस आपके सामने पेश की, एक और हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शकी अब्दुन अदरक रमज़ान फनसलख मिनहु वलम युग़फर लहू, कि वो आदमी बहुत ही बदबख्त है जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान आया मगर उसकी बख्शिश ना हुई। रमज़ान का महीना तो आ गया, जैसे आम जिंदगी गुजारता रहा, जैसे आम दिनों की तरह ज़िंदगी गुजारता रहा, वैसे ही उसने टाइम ज़ाय कर दिया, वक्त ज़ाय कर दिया रमज़ान के महीने में भी, और उसकी मग़फ़िरत ना हुई, तो वह बहुत ही बदबख्त आदमी है। ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। और एक बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, रगिम अनफु इम्रिइन अदरक रमज़ान फलम युग़फर लहू, उस आदमी की नाक खाक आलूद हो जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान आया मगर वो उसकी इबादतें करके अपनी मग़फ़िरत ना करवाया, ऐसे आदमी की नाक खाक आलूद हो। ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। एक और हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, मन अदरक शहर रमज़ान, जिस आदमी की ज़िंदगी में रमज़ान का महीना आए, फमात फलम युग़फर लहू फ़ुदख़िल अन्नार फ़अबअदहुल्लाह, और उसकी मौत हो गई, उसने अपनी बख्शिश ना करवाई, अपनी मग़फ़िरत ना करवाई, जहन्नम में चला गया, तो ऐसा आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से दूर हो जाए। तो ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार बताई कि रमज़ान का महीना हमारी ज़िंदगी में आना एक बहुत बड़ी नेमत है। खुश नसीब आदमी है वो आदमी जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान का महीना आता है। सलफ़ सालिहीन का मामूल था कि रमज़ान का महीना आने से महीनों पहले से दुआएं करते थे कि ऐ अल्लाह हमें रमज़ान के महीने तक पहुंचा, कोई मामूली बात नहीं है रमज़ान का महीना ज़िंदगी में आना। तो मेरे भाइयों, ये मौका हमको जो मिला है, रमज़ान का महीना हमको जो मिला है, रमज़ान का महीना हम
हर मुसलमान के सिलसिले में चाहता है कि हर आदमी किसी तरह मेहनत करके जन्नत का हकदार बन जाए। चुनाचे इस महीने को हम जाए ना करें, इस महीने की इबादतों को हम जाए ना करें। इस महीने में जो कुछ भी वक्त हमको मिलेगा, एक एक सेकंड भी हमारे लिए अहम है, एक एक सेकंड भी हमारे लिए बहुत ही अहम है कि हम उसकी उसमें इबादत करें और अपनी मग़फ़िरत करवा लें। मेरे भाइयों, इस रमज़ान को हम ज़ाय ना होने से कैसे बचा लें, ज़ाय होने से हम कैसे जो है अपने आप को बचा लें कि रमज़ान का महीना हमारा सही सलामत गुजरे, इसका वक्त भी ज़ाय ना हो और पूरा महीना भी ज़ाय ना हो और अल्लाह रब्बुल आलमीन की मग़फ़िरत भी हम पा लें, कैसे काम करें। तो इस सिलसिले में सबसे पहली बात तो ये है कि आम दिनों में हम जैसे अपने आप को बहुत ज़्यादा बिजी करते हैं, इस महीने में थोड़ा सा अपने जो एक्टिविटीज़ हैं, जो अपने जो भी नशातात हैं, दूसरे काम हैं, उन कामों को थोड़ा सा हम कम कर लें और इन अवकात को हम अल्लाह की इबादत के लिए लगाएं। इस महीने को हम अल्लाह की इबादत के लिए ख़ास कर लें। यह महीना इबादत का महीना है, एक नहीं बहुत सारी इबादतों का महीना है। चुनाचे इस महीने में कसरत से हम इबादत करें, रोज़े हैं, नमाज है, सदका व खैरात की बात नहीं, यहाँ पर इबादत है, उसके अलावा कुरान की तिलावत है, अज़कार हैं, बहुत सारी इबादतें हमारे पास हैं। चुनाचे इन सारी इबादतों के लिए वक्त निकालें। आम दिनों की तरह हम बिज़ी हो जाएं और रमज़ान का महीना भी ऐसा अगर ज़ाय हो जाए हमसे तो हमें पछताना पड़ेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हदीस आती है, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजतहिदु फिल अशरिल अवाखिर मा ला यजतहिदु फी गैरिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने के आखिरी जो 10 दिन हैं उन 10 दिनों में इतना इबादत करते, इतनी मेहनत करते इबादत में, साल के दूसरे महीनों में किसी और दिन में इतनी मेहनत ना करते। इतनी अहमियत है इन दिनों की, इस महीने की, इसकी अहमियत हमें समझना चाहिए। और दूसरा काम हम जो करना है वो ये कि हमने इबादत तो कर लिया लेकिन हमारी इबादत में अगर वो इखलास अगर नहीं है तो हमारी इबादतों का कोई फायदा नहीं। इसलिए कोई भी अगर हम अमल करते हैं तो अमल करने से पहले हम अपने अंदर इखलास पैदा करें। उस अमल के लिए हमने ऐसे ही कर दिया और छोड़ दिया, वो अल्लाह के पास कबूल हो रहा है या नहीं हो रहा है इसकी हमें कोई परवाह नहीं है, तो फिर ऐसे अमल की कोई जो है उसका कोई फायदा नहीं होगा। कोई भी अमल अगर कबूल होना है अल्लाह के यहाँ तो उसकी दो शर्तें, एक इखलास है और दूसरी शर्त है मुताबातुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इखलास अगर है लेकिन मुताबातुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक आदमी अमल नहीं कर रहा है बल्कि अपनी इबादत में बिदातों को वो ला रहा है, तो ऐसे आदमी का उसकी जो भी मेहनत है, उसकी जो भी इबादतें, वो मकबूल नहीं है, कबूल नहीं होंगी। अगर किसी आदमी, कोई आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल कर रहा है लेकिन उसके दिल में इखलास नहीं है, लोगों को दिखाने के लिए कर रहा है, लोगों से तारीफें सुनने के लिए कर रहा है, तो फिर ऐसी इबादत भी कबूल नहीं होगी। तो दोनों शर्तों का बैक वक्त पाया जाना इबादत में ज़रूरी है कि वह अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास कबूल हो जाए। तो मेरे भाइयों, हम पूरी इखलास के साथ इबादत करने की ज़रूरत है। हाँ, ऐसा होता है कि हम इबादत इखलास से करते हैं लेकिन कोई आदमी हमारे इस अमल को देखकर खुश हो जाता है और वो हमारे सामने आकर हमारी तारीफ करता है, तो ऐसे मौके पर हम क्या कैसे रिएक्ट करें, क्या हमारा रवैया होना चाहिए ऐसे मौके पर। चुनाचे एक सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी, मैं जो भी इबादत करता हूं अल्लाह को राजी करने के लिए करता हूं, दुनिया को बताने के लिए नहीं करता हूं, दुनिया को खुश करने के लिए नहीं करता हूं, लेकिन लोग आकर मेरे सामने मेरी तारीफ करते हैं, मैं क्या करूं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिलका आजिल बुशरल मोमिन। ये भाई, ये जो आदमी आकर तुम्हारे सामने तुम्हारी खूबियों का तस्किरा कर रहे हैं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन मोमिनीन की जबानी तुम्हारे लिए खुशखबरी दे रहे हैं, तो परेशान होने की जरूरत नहीं, आप इखलास से अमल कीजिए, आप लोगों को दिखाने के लिए ना कीजिए। अगर लोग आपकी तारीफ करते हैं तो यह अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से मोमिनीन की जबान से आपके लिए खुशखबरी आ रही है, आप उसकी फिक्र ना करें। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला से एक दुआ मनकूल है कि सामने कोई आदमी आकर हमारे अच्छे कामों की कोई तारीफ करता है तो क्या करें। अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने एक दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा जअलनी खैरम मिम्मा यज़ुन्नून,
ऐ अल्लाह मुझे वो लोग जो मेरे बारे में समझ रहे हैं तारीफ करने वाले, ऐ अल्लाह तू उससे ज्यादा मुझे बेहतर बना दे। और फिर उसके बाद कहते वग़फिर ली बिमा ला यालमून, और मुझे माफ कर दे उन चीजों के बारे में जो वो नहीं जानते हैं। मेरे अंदर बहुत सारी गलतियां हैं, मैं खताकार हूं, पर्सनली मुझसे गलतियां होती हैं, गुनाह होते हैं, लेकिन बाजू वाला आदमी नहीं जानता, वो तो सिर्फ मेरे बारे में अच्छा ख्याल रखता है कि मैं अच्छा आदमी हूं। चुनाचे तू मुझे ऐ अल्लाह वो जो कुछ भी मेरे बारे में अच्छा ख्याल करते हैं उससे अच्छा मुझे बना दे, और साथ ही साथ जो मैं पर्सनली गुनाह करता हूं, मेरे अंदर गलतियां हैं जो वो लोग नहीं जानते हैं, अल्लाह मेरी तू उन गुनाहों को माफ कर दे। और सलफ से एक और जुमला भी मनकूल है, अल्लाहुम्मा ला तुआखिज़नी बिमा यकूलून, ऐ अल्लाह वो लोग जो भी मेरे बारे में तारीफ कर रहे हैं मैंने तारीफ करवाने के लिए अमल नहीं किया है, अगर वो मेरी तारीफ कर रहे हैं वो खुद आकर, तो ऐ अल्लाह उसके बदले में तू मुझे मेरा मुआखजा मत कर, मेरी पकड़ मत कर, मैंने तारीफ सुनने के लिए कोई अमल नहीं किया, वो लोग कर रहे हैं, तो उनके कहने की वजह से ऐ अल्लाह तू मेरे अमल का मुआखजा मत कर, अल्लाह तू मेरी पकड़ मत कर, ये दुआएं किया करते थे। चुनांचे हमें इखलास अपनाना चाहिए, अगर इखलास के बावजूद कोई आदमी सामने आकर कोई तारीफ करता है तो हमारा रवैया यही होना चाहिए कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह से मगफिरत मांगे, ऐसा ना हो कि हमारे अंदर गुरूर आ जाए, हमारे अंदर तकब्बुर आ जाए कि लोग बड़ी तारीफ कर रहे हैं और मैं बहुत ही बड़ा इंसान हूं, बड़ा नेक इंसान हूं, मेरे अंदर बहुत खूबियां हैं, ऐसी कोई बात हमारे अंदर ना पैदा हो। इसलिए हमें इस तरह की दुआएं करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से मगफिरत तलब करनी चाहिए। और एक बात यह है, इखलास के ताल्लुक से एक वाकया मेरे जहन में आया, अली इब्न अल हुसैन रहमतुल्लाह आले बैत में से आते हैं जिन्हें ज़ैनुल आबिदीन के नाम से वो जो मशहूर हैं, उनका वाकया नकल किया जाता है कि वो अली इब्न अल हुसैन रहमतुल्लाह उनका मामूल था कि वो रोजाना 40 घरों को सेलेक्ट करते, रात में जब सब लोग सो जाते तो उनके दरवाजों तक खाना पहुंचाकर आ जाते, तो रोजाना वो इस तरह से लोगों के घरों तक जाते, खाना पहुंचाते और आ जाते, लोग दरवाजे के सामने सुबह उठते तो देखते कि वहां पर खाने पीने की चीजें रखी हुई हैं, और किसी भी इंसान को पता ना चला कि आखिर ये कौन है जो रात में आकर रखकर चले जाते हैं। सालों साल गुजर गए लेकिन किसी को पता ना चला। एक दिन अली इब्न अल हुसैन रहमतुल्लाह का इंतकाल हो गया, एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरा, लोगों के दरवाजों के पास खाना नहीं है, तो तब चलकर कुछ दिनों के बाद लोगों को महसूस हुआ कि ये अली इब्न अल हुसैन रहमतुल्लाह थे। ये होता है इखलास, कि हम किसी भी इंसान को बताने की जरूरत नहीं कि हम क्या कर रहे हैं, वो मुझे और मेरे रब को अगर पता है तो बस ये खुलूस है। उस अमल में बहुत ही ज्यादा ताकत होती है, वो अमल ऐसा होता है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन कद्र की निगाह से देखता है, किसी को दिखाने की जरूरत नहीं, मेरा रब जानता है मेरे अमल के बारे में, बस ये काफी है। तो ऐसा अमल, ऐसा जो है इखलास हमें अपने अंदर पैदा करने की जरूरत है मेरे भाइयों, वो इस महीने में खुसूसी तौर पर हमें करना चाहिए। एक और अहम बात यह है कि रोजे की जो फर्जियत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा यह फर्जियत क्यों है, ताकि आप लअल्लकुम तत्तकून, अपने अंदर अल्लाह का डर पैदा करें, तकवा इख्तियार करें। अब ये तकवा क्या है, तकवा ये है कि हम अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह से डरें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन हलाल चीजों को हमें इख्तियार करने की तालीम दी सिर्फ उन्हीं हलाल चीजों को इख्तियार करें, और जो मनहियात हैं, जो हराम चीजें हैं जिनसे बचने की हमें तालीम दी गई है, उन हराम चीजों को हम छोड़ दें, यह तकवा है। रोजे की हालत में हम रोजा तो रखते हैं, और रोजा रहने के साथ साथ हम हराम कामों को इख्तियार अगर करें, ऐसे जबान से गंदी बातें निकाल रहे हैं या जबान से गाली दे रहे हैं, गीबत कर रहे हैं, चोलखोरी कर रहे हैं, और रोजे की हालत में सूद भी खा रहे हैं, जुल्म भी कर रहे हैं, अगर ये सारे काम मुहर्रमात हमारी जिंदगियों में रहें रोजे की हालत में, तो ऐसा रोजा कैसे कबूल होगा, जबकि रोजे का असल मकसूद जो है तकवा है, अल्लाह का डर है। लेकिन अगर वही जो है यहां पर मौजूद नहीं है तो फिर रोजे का कोई फायदा नहीं है। तो मेरे भाइयों, तकवे का यह मतलब है, तो तकवा पूरे पाकीजगी के साथ होना चाहिए, ऐसे रोजे की अहमियत अल्लाह के नजदीक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे रोजेदार को कद्र की निगाह से देखते हैं। और एक बात देखिए इस सिलसिले में, वो ये है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع. بعض روزے دار ایسے ہوتے ہیں سوائے بھوکے رہنے کے کچھ نہیں کرتے. اور فرمایا ورب قائم ليس له من قيامه الا السحر. اور بعض لوگ راتوں میں نماز پڑھنے والے ایسے ہوتے ہیں سوائے جاگنے کے کچھ نہیں ملتا ہے انہیں. مطلب کیا ہو؟ مطلب یہ ہوا کہ بعض روزے دار ایسے ہوتے ہیں صرف بھوکا رہتے ہیں صبح سے لے کر شام تک. لیکن روزے کے جو تقاضے ہیں کہ کن چیزوں کو ہمیں اختیار کرنا ہے کن چیزوں کو نہیں کرنا ہے اس کا کوئی اعتبار نہیں کرتے ہیں. صبح سے لے کر شام تک محرمات میں پڑے رہتے ہیں, حرام چیزوں میں ہی پڑے رہتے ہیں جیسے عام دنوں میں پڑے رہتے ہیں. تو پھر ایسے آدمی کا روزہ یہی کنسیڈر کیا جائے گا کہ وہ آدمی صرف بھوکا ہے. اور اللہ رب العالمین کو ایسے روزے کی ضرورت نہیں ہے. ایسے روزے دار کی روزے کو اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے. اور کوئی آدمی آیا قیام اللیل کا اہتمام کیا, تراویح پڑھ رہا ہے قیام اللیل کا اہتمام کر رہا ہے, لیکن وہ ایسے نہیں پڑھ رہا ہے جیسے اخلاص کے ساتھ اس کو پڑھنا چاہیے, بلکہ ایسے ہی ٹائم پاس کے لیے آیا, بس ایسے ہی کچھ لوگوں کو دکھانے کے لیے آ گیا یا وقت بتانے کے لیے آ گیا اور پڑھ لیا اور رات جا کر کے چلا گیا. ایسے آدمی کی قیام اللیل کے اللہ رب العالمین کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے. تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہمیں, اس کا جو ہے ہمیں خیال رکھنے کی ضرورت ہے. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به, جو آدمی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا ہے اور اس پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا ہے, فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه, تو اللہ رب العالمین کو اس کا بھوکا رہنا اس کا پیاسا رہنا اللہ کو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. روزے کی حالت میں جھوٹ بھی بول رہے ہیں, غیبت بھی کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف لڑائی بھی لگا رہے ہیں, مختلف قسم کی گندی گالیاں بھی دے رہے ہیں, ایسے آدمی کا بھوکا پیاسا رہنا اللہ رب العالمین کو پسند نہیں ہے. کیونکہ وہ صرف بھوکا پیاسا رہ رہا ہے, بقیہ روزے کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا نہیں کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ روزے میں ایک اور کام ہمیں کرنا ہے, وہ یہ کہ اپنے غصے کو کنٹرول کرے. انسان کو جب غصہ آتا ہے تو زبان سے کیا کلمات نکال دے گا, کون سی باتیں اپنی زبان سے نکال دے گا, اس کو احساس ہی نہیں ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیں بار بار یہ تعلیم دی گئی شریعت میں کہ آپ اپنے غصے کو کنٹرول کریں. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے محسنین کے صفات کا تذکرہ فرمایا, ایسے محسنین اللہ رب العالمین جنہیں محبت کرتا ہے ان محسنین کی ایک صفت بتائی گئی, والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, وہ لوگ جو غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں, ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے اور ایسے لوگوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے. چنانچہ رمضان کے اس روزے کے حالت میں ہمیں خصوصی طور پر غصے کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اور جو نفسانی خواہشات ہیں, گندے خیالات جو بھی ہمارے ذہن و دماغ میں آئیں گے, ایسے خواہشات پر ہمیں کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک بات دیکھیے کہ لوگوں کو معاف کر دیں. اگر کوئی آدمی, آپ لڑائی جھگڑا نہیں کر رہے ہیں, آپ گالی نہیں دے رہے ہیں, کوئی بھی غلط بات آپ کسی سے نہیں کہہ رہے ہیں, لیکن سامنے والا آ کر آپ سے کچھ غلط بات کر رہا ہے, آپ کو گالی دے رہا ہے, وہ آپ سے جھگڑنا چاہتا ہے, تو آپ کیا کریں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اصبح احدکم یوما صائما فلا يرفث ولا يجهل, جب تم میں سے کوئی آدمی روزہ رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی زبان کو صاف ستھری رکھے, گندی باتیں نہ نکالے اور جہالت کا کوئی کام نہ کرے. فَإِنِ امْرُؤٌ شَاتَمَهُ أَوْ قَاتَلَهُ, اگر کوئی آدمی اس کو آ کر گالی دیتا ہے یا پھر اس سے لڑائی جھگڑا کرتا ہے, فَلْيَقُلْ, تو اسے چاہیے کہ وہ کہے اِنِّي صَائِمٌ اِنِّي صَائِمٌ, کہ میں روزے سے ہوں میں روزے سے ہوں, برائے کرم آپ مجھے گالی نہ دیں, آپ مجھ سے جھگڑا نہ کریں, آپ اس کو معاف کر دیجیے, آپ بس اس کو یہ کہہ دیجئے انی صائمن انی صائمن, کہ میں روزے سے ہوں, آپ یہ کہہ کر اس کو چھوڑ دیجئے, معاف کر دیجئے, بقیہ معاملہ اللہ کے پاس ہوگا, اللہ رب العالمین اس کا اجر دے گا. یہ غصے پر کنٹرول ہمیں کرنے کی ضرورت ہے اور معاف کرنا چاہیے. اس سلسلے میں اس مہینے کی اہم عبادات میں سے ایک اور کام ہم کو کرنا ہے تاکہ ہم اپنے رمضان کی حفاظت کر پائیں, اپنے ہر آدمی اپنی اپنی, تو اس میں سے ایک عبادت یہ بھی ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کریں. اور اللہ کے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, آپ اس وقت تک نیکی نہیں پا سکتے جب تک آپ وہ چیز نہ خرچ کریں جو آپ کو پسند ہے. کوئی مثال کے طور پر آپ کے گھر کھانا مانگنے کے لیے آیا, آپ کے گھر میں دو طرح کا کھانا ہے, ایک کھانا جو تازہ ہے آپ اس کو کھانا چاہتے ہیں اور ایک کھانا رکھا ہوا ہے باسی جسے آپ پھینکنا چاہتے ہیں. اگر آپ کسی کو
नेकी के लिए आप देना चाहते हैं खाना कोई मांगने के लिए आए, तो जो बासी खाना है जो आप फेंकना चाहते हैं ऐसे खाने को मत दो। जो आपके लिए पसंद है, जो आप खाना चाहते हैं, आप ऐसी चीज अल्लाह की राह में खर्च करें, क्योंकि आप अल्लाह की राह में दे रहे हैं। अल्लाह की राह में अच्छी से अच्छी चीज दें, घटिया चीज ना दें। कुरान मजीद ने बार बार इसकी तालीम दी गई है। तो हमें चाहिए कि ऐसे बहुत सारे मुसलमान माशरे में ऐसे करते हैं कि जो घटिया चीज होती है जिसे हम इस्तेमाल नहीं करना चाहते या खाना नहीं चाहते या फेंकना चाहते हैं, ऐसी चीजें गुरबा और फुकरा में बांट देते हैं। ऐसा जो है सदका व खैरात ऐसा करना ये सही तरीका नहीं है, बल्कि अच्छी से अच्छी चीज दें, क्योंकि हम अल्लाह की राह में दे रहे हैं। उसका बेहतरीन बदला हमें कयामत के दिन मिलने वाला है। जब हम अल्लाह को खुश करने के लिए दे रहे हैं तो अच्छी चीज दें, ये शरीयत हमें तालीम देती है। और सदका व खैरात के सिलसिले में एक और बात हमें याद रखना चाहिए। अल्लाह ने कहा, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तुबतिलु सदकातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा, क्या ऐ ईमान वालों तुम अपने सदकात को एहसान जतलाकर या फिर जिसको आप सदका दे रहे हैं उसको तकलीफ देकर अपने सदकात को बर्बाद ना करो। एक आदमी आया, आपने उसको सदका दिया और आप कह रहे हैं कि देखो मैं तुम्हें सदके का माल दिया हूं, तुम पर मैं एहसान किया हूं, तुम्हारी जरूरतें मैं पूरी किया हूं। आदमी इस तरह की बातें करके एहसान जतलाता है तो सदका बर्बाद हो जाएगा, उसको अजर नहीं मिलेगा। या फिर जबान से उसको तकलीफ दे रहा है या फिर अपनी किसी भी हरकत से उसको तकलीफ दे रहा है, नीचा गिरा करके बात कर रहा है, यह तसव्वुर दे रहा है कि तू फकीर है और मैं देने वाला हूं, इस तरह का तसव्वुर उसके जहन में बिठा रहा है, उसको एहसास दिला रहा है, तो यकीनन उसको तकलीफ होगी और ये जो आदमी सदका करेगा उसको अजर नहीं मिलेगा। रमजान की खुसूसी इबादत है ये सदका और खैरात अल्लाह की राह में खर्च करना, तो इसको हम पाक साफ बनाएं अल्लाह के नजदीक, तभी जो है ये इबादत हमारी कबूल होंगी। मेरे भाइयों, आखिर एक हदीस पेश करके मैं अपनी बात खत्म करता हूं। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान की पहली रात में, रमजान की पहली रात में अल्लाह की जानिब से एक पुकारने वाला आता है, आवाज देने वाला आता है और वो आवाज देकर कहता है, क्या कहता है, वया बागिया शर्री अक्सर, ए बुराई के चाहने वाले बुराई को खत्म कर दे, बुराई को छोड़ दे, अब तो छोड़ दे। साल के 11 महीने गुजर गए, बुराई में पड़ा रहा, पूरे साल भर हमें गुनाहों को छोड़ना है, लेकिन रमजान रहमत का महीना आ रहा है, मगफिरत का महीना है, कुछ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी बख्शिश तलब करने का महीना आ रहा है, अब तो छोड़ दे। वया बागी शर अक्सर, अब तो छोड़ दे। और फिर कहता है आवाज लगाने वाला, वलिल्लाहि उतकाउ मिनन नार वदालिका फी कुल्ली लैला, अल्लाह रब्बुल आलमीन रमजान की हर रात में लोगों को जहन्नम से आजाद करते हैं। लैलतुल कद्र की अहमियत, उसकी फजीलत हम जानते हैं कि उस रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत सारे लोगों को जहन्नम से आजाद करते हैं, लेकिन यह मुआमला पूरे रमजान का है। उस रात की अपनी अहमियत और फजीलत है, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन रमजान के हर रात की अपनी फजीलत है। हर रात अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों को जहन्नम से आजाद करते हैं, तो यहां पर आवाज लगाने वाला लगाकर कहता है कि बुराइयों को अब तो छोड़ दो, भलाई के काम करो, और अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों को जहन्नम से आजाद करता है, चुनाचे उस लिस्ट में, उस फहरिस्त में अपना नाम भी शामिल कर लो। हम रमजान की हर रात को गैर जरूरी समझते हैं, बस कुछ इबादतें कर लिए, कुछ छोटा मोटा कर लिया, फिर गुनाहों में पड़ गए, आईपीएल आया आईपीएल देखने में लग गए। हमारे माशरे में कितना बड़ा फितना है ये आज मुसलमानों के लिए। पिछले कुछ सालों से रमजान का महीना आया और साथ ही साथ शैतान एक दूसरा फितना लाया, तो कई मुसलमानों को हम जानते हैं, खुसूसी तौर पर नौजवानों को, कियामुल लैल तरावी छोड़कर आईपीएल के मैचेस देखने लग जाते हैं या गैर जरूरी कामों में लग जाते हैं। उन लोगों के लिए पैगाम है, उन लोगों के लिए पुकार है, यह आवाज है कि अब तो छोड़ दो, अब तो छोड़ दो, कुछ बदलो, अल्लाह से मगफिरत तलब कर लो। तो मेरे भाइयों, अपने रमजान को जाया होने से हम बचा लें, अपने रमजान को हम कामयाब बना लें, कुछ ऐसा करके जाएं, कुछ ऐसा कर लें और यह समझ के हम इबादत करें कि यह मेरा आखिरी रमजान है, शायद मैं अगले रमजान तक जिंदा रहूं या ना रहूं, इसके बारे में हमारे पास कोई जो है कोई प्रूफ नहीं है, तो ये मेरा आखिरी रमजान है, मैं जितना चाहे मेहनत करूं, मेहनत करके मैं कुछ कमा लूं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जाकर उसका अजर पाऊं। आदमी ये अज़्म करके रमजान में इबादत करे।
رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. رب العالمین ہمیں کثرت سے اس مہینے میں اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما, پورے خلوص کے ساتھ اعمال کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرما. رب العالمین ہم سب کو ایمان اور صحت و عافیت کے ساتھ اس مہینے میں عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرما. رب العالمین ہم میں سے جو بھی بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما. رب العالمین ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. اللہ جن کے گھروں میں جو بھی پریشانیاں ہیں اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما. رب العالمین جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہیں اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما, ان پر رحم فرما. اے اللہ ہمارے کاروباروں میں برکت عطا فرما, ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرما. رب العالمین ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رہیں کتاب و سنت کے مطابق زندہ رہنے کی توفیق نصیب فرما, جب موت آئے خاتمہ بالخیر فرما. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, برحمتك يا ارحم الراحمين, والحمد للہ رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.